गुड मॉर्निंग गाइज, वाओ वेरी नाइस। देखिए ये क्या है, ये तो एलिफेंट है, डॉग है, हॉर्स है, ओ नो नो पैरेट, एक और एलिफेंट। ओ कितनी कार है, पुलिस कार। ओ ये क्या है ये, अरे इन लोगों को किसने दबाया है इसमें? इसमें बिल्ली। अरे बिल्ली ने दबाया, भूरी बिल्ली ने। तो इनको तो बाहर निकालना पड़ेगा। ओ नो नो नो, ये कितने सारे खरगोश और ये एनिमल, वाओ ये गाय, ओ नो नो एक और गाय, ये क्या डोरीमोन, एक और, ओ नो नो छोटा भीम, ओ नो नो ये क्या, बहुत सारे टॉय हैं यहाँ पर। ओ ये पंचायत चल रही है कबूतरों की, तो चलिए इनकी मदद करनी पड़ेगी। चलो टुक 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 टुक। ओ अरे तुझे किसने दबाया? ओ नो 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 नो, चलो हेल्प कर, किसी को बुला के ला। हाथी हाथी चलो बाहर निकलवा दो। वो वहाँ पर देखो, ये रेत में किसने दबाया? चलो अभी इसको निकाल दो अपनी सूंड से। ओ नो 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 नो, मेरी सूंड में मिट्टी भर गई। ओ को, अरे जल्दी निकालो, जल्दी मुझे बाहर निकालो। अरे निकाल रहा हूँ मैं अपनी सूंड से, देखो। ओ नो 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 नो, इधर हाथ ऊपर करो। ओ देखो मेरी सूंड में मिट्टी आ रही है, अभी जल्दी निकालता हूँ। कुछ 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 कुछ, अभी इसको खोद के बाहर निकालूंगा। अरे डोरीमोन रोना मत, मैं अभी निकाल रहा हूँ बाहर। ओ कह रहे मेरा हाथ टूट गया। ओ बाहर आ गई मैं तो। ओके चलो तो मैं इधर करता हूँ। ओके ओके, थैंक यू थैंक यू। ओके ओके, देखो अभी मैं जा रहा हूँ। अरे मैं, नहीं नहीं नहीं, एक और है, उसको भी निकालो। अरे कौन है, चलो उसको भी देखना पड़ेगा। इसको इधर साइड में रखो। ओके ओके ओके, ये क्या है? ये कुछ है, इसको भी निकालो। अरे जल्दी निकालो। अच्छा चलो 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 चलो, चलते हैं चलते हैं। अब इसको सूंड से बाहर निकालते हैं। ओ नो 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 नो, ये क्या है, क्या ये देखना पड़ेगा सूंड डाल के अंदर। चलो चलो चलो, अभी निकालती हूँ इसको। ओके ओके, ये क्या फुटबॉल है? ओ नो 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 नो, ये क्या, ये तो कछुआ निकला। वाओ वेरी नाइस, चलो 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 उधर चलो। अरे ये क्या है? ओ अरे गाय, तुमको ये देखो कछुआ निकालेगा, वो नहीं हाथी निकालेगा। देखो देखो इसकी सूंड कितनी पैनी है। ओ नो, मैं अपनी सूंड से बहुत काम करता हूँ। मैं अपनी सूंड से, देखो अभी तुमको बाहर निकाल देता हूँ। ओके ओके, देखो देखो, अरे ये मिट्टी इधर से कहाँ से आ रही है पता नहीं। चलो हेल्प लेनी पड़ेगी एक और हाथी की। ओके ओके, अभी चलते हैं। चलो चलो चलो, अब मुझे भी चलना पड़ेगा। मैं अपनी सूंड से देखो हटाऊंगा। ओ नो नो नो, इधर इधर इसको, चलो चलो चलो। मैं अपनी सूंड से देखो अभी ऐसे ऐसे खोदूंगा। ओके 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 ओके, ये देखो बाहर आ गया। ओ नो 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 नो, बाहर आ गया, बाहर आ गया, बाहर आ गया। चलो इसको भी बाहर निकालती हूँ। चलो तुम इधर बैठो, इधर बैठो। चलो चलो, मैं इसको अभी निकाल देती हूँ। ओके, अरे अरे मेरा पैर फंस गया, बाहर निकालो। ओके आ गए आ गए आ गए, देखो मेरी सूंड बहुत पैनी है, मैंने निकाल दिया। थैंक यू थैंक यू। चलो उनकी पंचायत जोड़ते हैं। चलो यहाँ बैठो। और देखो मैंने तुम्हें बाहर निकाला बहुत मुश्किल से अपनी सूंड से। तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद हाथी राजा, बहुत बहुत धन्यवाद। ओके कोई बात नहीं, अगर अभी तुम्हें कोई काम पड़े तो फिर से बुलाना। ये क्या, ये तो एक और है, डोरीमोन है। चलो इसको भी देखना पड़ेगा। ओके ओके ओके, इधर तो बहुत सारी कार, वेरी नाइस। ओ नो नो, इधर क्या, ये बंदर बैठा